Welcome to the School of Maths and Science. Today I'm going to teach you about the decimals, and in decimal numbers I'm going to teach you about the division part. Earlier I taught you about the basics of decimals in part 1 of the decimals video, and then I taught you about the addition, subtraction and multiplication. Now we are going to talk about the divide part. So in decimals, how do we divide? We have to take care about the decimal digits. How many digits have to be taken? In the answer, where do we have to put the point? Where do we have to put the decimals? That's what we have to take care of. Let's start with the fifth sum. Find the quotient. And in this sum, you can see over here 1.21 divided by 11. First of all, you have to look for the decimal part. But a decimal part is on, if it is in this number which we have to divide, that is the part which is we are going to divide with 11. So in this part, if there is no decimal, that means we can divide it directly. We don't have to remove the decimals. In case you want to remove the decimals, yes, of course you can remove the decimal and put over here 100. There are two methods to divide. One is by removing the decimal, the other one is by keeping the decimal over there. So first of all, I'll do the method of by removing the decimal. If I remove the decimal, agar main decimal remove karunga beta, how many decimal parts are there? Two parts. That means 100 will be in the denominator divided by 11. So which means I'm going to divide 121 by 11 and over 100. So main 121 ko divide kar dunga 11 ke saath. On the right side I'll do the division. 11 ones are 11 minus 1 and 1. Arrow signs pencil ke saath jaroor dala karo. Now 11 ones are 11 again. That means what's the answer? Division of 121 by 11 is, answer is 11 over 100. Now if I have 100, so division mein aapko samjhaya tha ki jab humare paas टू जीरोज हैं डिनोमिनेटर में तो हमने टू डिजिट्स लीव करने हैं, तो टू डिजिट्स लीव किए, डेसिमल लगा दिया और लेफ्ट साइड पे क्या आ जाएगा? जीरो. दिस इज द वन वे ऑफ सॉल्विंग द डिवीजन. नाउ व्हाट्स द अदर वे? इफ आई डू नॉट रिमूव द डेसिमल, इफ आई डू नॉट रिमूव द डेसिमल, देन डायरेक्टली आई विल डिवाइड इट. हाउ डू आई डू? इट्स लाइक दिस. 1.21 divided by 11. First of all, decimal ke left side pe jo part hai, that is 1. To 1 to 11 ke table mein nahi aata. So 11 zeros are 0, 1. Now, if I'm taking the digit after the decimal part, I have to put the decimal over here. 11 zeros are 0, 1 minus karke aa gaya. 2 I have to take it down, तो उसके लिए नीचे लाने के लिए I have to put the decimal sign, क्योंकि decimal के right side वाला digit आ गया. 11 ones are 11 again, 1 again I'll put the arrow sign, 11 ones are 11. So this is how I get the 0.11 as answer. So it's your choice. If you want to remove the decimal first, you can remove the decimal. Otherwise, in case on the right side there is no decimal, directly you can divide it like this. So it's up to your choice. Again, just like the same sum, right side pe there is no decimal. If there is no decimal on the right side, then we can directly divide it. 12 ones are 12, 2. अब डेसिमल के बाद वाला नंबर अगर हमने नीचे लेके आना है, इफ़ आई टेक 4 ओवर हेयर, देन आई हैव टू पुट द डेसिमल. 12 टू ज़
24. That's it. Answer will be 1.2. So that's my answer. We are going to do the same thing, direct division. Why? Because on the right side there is no decimal. अगर right side पे कोई decimal नहीं है जिसके साथ हमने divisor के साथ जिस divide करना है, then हम जो है इसके लिए direct divide कर सकते हैं. तो 25 का table अगर आपको नहीं आता है, on the right side draw a margin line and write down the table of 25. 25 का आप टेबल लिखोगे, 25 का टेबल लिखने के बाद देन यू डू द डिवाइड पार्ट. तो टेबल लिखने के बाद आई डू द डिवीजन पार्ट 25. नाउ 25 थ्री जा 75, जो कि 82 से छोटा है. 82 से हम बड़ा नंबर नहीं लेंगे, डेसिमल के लेफ्ट पार्ट है. नाउ माइनस इट, 12 माइनस 5 7, 7 माइनस 7 दैट इज 0. तो ये यहाँ पे ख़त्म हो गया. तो अब पॉइंट वाला नंबर आ गया, पॉइंट के बाद वाला नंबर लेना है तो यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा 74. नाउ 25 थ्री जै 75 होता है, बट दिस इज स्मॉलर देन डैट. अगर स्मॉलर है देन व्हाट डू वी डू, वी डू इट लाइक दिस, 25 टू जा 50. नाउ माइनस इट, देन वी हैव. नाउ अब डेसिमल वाले नंबर्स में हम रिमाइंडर नहीं छोड़ते हैं, वी डू नॉट लीव द रिमाइंडर एज इट इज, वी डिवाइड इट विद बाय पुटिंग अ जीरो ओवर हेयर बिकॉज देयर इज ऑलरेडी अ डेसिमल. जब भी डेसिमल हो हम जितने मर्जी एक एक करके नेक्स्ट जीरोस लगाते जाते हैं. तो एक जीरो ही लगाएंगे, दो जीरोस नहीं लगाएंगे. एक जीरो लगा दिया 240. अब 240 जो है हमारे पास वो नहीं आता है. व्हाट डू वी डू, वी हैव 25 नाइन जा 225. 10 माइनस 5, 3 माइनस 2 एंड देन अगेन वी पुट अ 0 बिकॉज डेसिमल ऑलरेडी लगा हुआ है. तो 150 दैट इज ऑन 6. देन व्हाट आंसर डू वी हैव, वी हैव 3.296 एज आर आंसर. जब तक रिमाइंडर जीरो नहीं आता वी हैव टू कीप ऑन डिवाइडिंग इट बाय पुटिंग अ सिंगल जीरो. एक एक जीरो आगे आगे हम लगाते जाएंगे. एट दिस सम, इन दिस सम आई एम गोइंग टू डिवाइड इट विद 51. तो 51 का टेबल तो आपको आता नहीं है. व्हाट डू यू डू ऑन द राइट साइड इन द मार्जिन लाइन, फर्स्ट ऑफ ऑल बाय एडिंग 51 यू विल राइट डाउन द टेबल ऑफ 51 एंड देन यू विल डिवाइड इट. नाउ 51 के साथ डिवाइड करना है, 51 टू ज़ा 102. तो 51 टू ज़ा 102 तो यहाँ पे बेटा आ गया, ठीक है. और ये हमारा बच गया ज़ीरो. अब डेसिमल के लेफ्ट साइड पे है ज़ीरो, तो व्हाट आई डू इज आई 51 ज़ीरो ज़ा ज़ीरो. देन हमारे पास डेसिमल के बाद वाला जब नंबर आता है देन वी पुट अ पॉइंट 1. सो इसके दो मेथड है बेटा, कितने जीरोस लगाने हैं कैसे लगाने हैं. उसके लिए या तो आप सीधा सीधा जीरोस के लिख के उसको डिवाइड करते जाओ और आपको पता चलता जाएगा कि कितने जीरोस आएंगे, या फिर जितने नंबर ऑफ डिजिट्स हमने लिए हैं उतने नंबर ऑफ जीरोस हम लगा देते हैं. अगर हमने थ्री डिजिट्स एक साथ ले लिए, 1 2 3 थ्री डिजिट्स एक साथ लिए तो थ्री ज़ीरोज़ आ जाते हैं. तो हमने जो है पहले ये वाला ज़ीरो 1 2 3 थ्री डिजिट्स तक हो गया. अब फोर्थ डिजिट जो है यहाँ पे 10 आया 1 0 2. नाउ 1 माइनस 0 1, ऊपर से आ गया 10. 51 ज़ीरोज़ आ 0 अगेन 102 बन गया.
नाउ अब जब 102 बन गया, थ्री डिजिट्स लिए थे 1 2 3, तो थ्री जीरोज आ गए, थ्री डिजिट्स विदाउट डिवाइडिंग थ्री जीरोज, डेसिमल आ गया इस नंबर से पहले जब हमने जीरो लगाया था। अब इसके बाद 102 51 टू जा 102, अगेन 102 आ गया, रिमाइंडर इज जीरो, सो आंसर विल बी 20.002। ओके लेट मी टेल यू वंस अगेन, 102 था तो 51 टू जा 102 आ गया, एक जीरो है, एक जीरो लगाया डेसिमल के लेफ्ट साइड पे है, जीरो आ गया, 51 जीरो जा जीरो खत्म, वन आया डेसिमल के बाद वाला नंबर आया तो हमने डेसिमल लगा दिया, डेसिमल के जैसे ही हमने नेक्स्ट नंबर लेना है उससे पहले हमने डेसिमल लगा देना है, सो वी पुट द डेसिमल अगेन, वी डिवाइडेड बाय जीरोज ओनली बिकॉज वो कंप्लीट नंबर नहीं बना, जैसे ही नंबर कंप्लीट बनेगा देन वी विल डिवाइड इट, तो 102 उसके साथ डिवाइड हो जाएगा, 20.002 हमारा आंसर आ जाएगा। In this eighth sum with a divide, on the right side you can see there is no decimal, but however there are two zeros at the end. जब दो zeros होते हैं last में, then there are two methods again how you can divide it. So first of all, I am going to teach you the direct method. Direct हमने कैसे divide करना है, जैसे हमने पहले किया था. तो 400 का table आप, easy है 400 का table. तो 400 का टेबल के साथ आप सीधा सीधा पहले डिवाइड करोगे, 400 वन ज़ा 400, तो ये तो हो गया ख़त्म इतना पार्ट। अब डेसिमल के बाद वाला नंबर आना है तो यहाँ पे डेसिमल आ जाएगा, देन वी पुट 8, अब 400 8 के 8 तो डिवाइड नहीं होगा 400 के साथ, तो 400 ज़ीरो ज़ा ज़ीरो 8 आ गया, अब डेसिमल है देन वी कैन पुट ज़ीरो by ourself again 400 zeros are 0 and again we will have 10 again, क्योंकि decimal में जैसे मैंने पिछले सम में सिखाया था कि decimal जब है जब तक remainder 0 नहीं आ जाता तब तक हम zeros एक एक करके आगे बढ़ाते जाएंगे, तो एक एक करके हमने 0 बढ़ा दी, पहले 0 लगाई, एक 0 आ गई, दूसरी 0, दो 0s आ गई, अब 400 2s are 800, दिस इज वन मैथड टू सॉल्व इट, ये तो एक मैथड है, ठीक है बेटा। अब दूसरा मैथड मैं सिखाऊंगा कटिंग वाला, कि कटिंग के साथ हम कैसे कर सकते हैं, इट्स वेरी ईजी टू डू इट बाय द कटिंग ऑल्सो। नाउ हैव अ लुक एट द ऑल्टरनेटिव मैथड, क्योंकि मैथ्स में एक सम को करने के लिए हम मैथड्स अलग अलग यूज कर सकते हैं, तो बेटा आपका आंसर कोई भी गलत नहीं करेगा, बट मेथड शुड बी द करेक्ट वन। अब कौन सा मेथड है, इसमें हमने क्या किया, क्योंकि 400 डिवाइड हो रहा है डैट मीन्स इट इज़ इन द डिनोमिनेटर, अब डिनोमिनेटर में है विच मीन्स अगर मैं डेसिमल को हटाऊंगा, फ्रैक्शन पार्ट हमने किया था कि फ्रैक्शन कैसे बनाते हैं, तो 400 तो वहीं पे रहा, मल्टीप्लाई एक डेसिमल है तो हम क्या लिखते थे, एक जीरो, वन डेसिमल पार्ट है, वन डेसिमल पार्ट के लिए हमने वन जीरो लिख दी। ना इन दिस डेसिमल पार्ट, अब बेटा देखो आपने जीरोस को कुछ नहीं करना, आपने जो है फोर के टेबल पे कटिंग कर देनी है, फोर वन जा फोर 100 आ गए यहाँ पे, फोर वन जा फोर 4 2s are 8, 4 1s are 4, 4 0s are 0, 4 0s are 0, 4 2s are 8, यहाँ पे 4 1s are 4, 4 0s are 0, now 1002 divided by 1 के साथ हम कितनी zeros लगाएंगे, 3 zeros, 1 2 3, 3 zeros, तो अब 3 zeros हैं, that means we have to leave थ्री डिजिट्स फ्रॉम द राइट साइड, राइट साइड से देखो 1 2 3, थ्री डिजिट्स लीव करके वी विल पुट द डेसिमल, तो डेसिमल अब इसमें है कटिंग पार्ट, कटिंग फिर ध्यान से देख लो, दिस शुड बी विद द पेंसिल, कटिंग पेंसिल से हमेशा करनी है, 400.8 डिवाइडेड बाय 400,
पॉइंट हटाएंगे, जब पॉइंट हटाएंगे 10 नीचे आ जाएगा क्योंकि एक ही डेसिमल पार्ट था, तो 10 आ गया। नाउ 4 के टेबल पे कटिंग 400 की एंड इसकी 4 के टेबल पे कटिंग, तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा, डैट इज़ द सेम जैसे कि हमने डायरेक्ट डिवीजन मेथड के साथ किया था। नाउ अगेन अनदर सम फॉर द सेम पैटर्न, 638.1 डिवाइडेड बाई 9000। अब इसमें जो है हमने सबसे पहले क्या करना है कि डेसिमल हटाएंगे, पहले हम डिवाइड में लिख लेंगे, डिवाइड में 9000 आ गया। अब जब हम डेसिमल को रिमूव करते हैं देन हमारे पास, क्योंकि वन डेसिमल पार्ट है राइट साइड पे, डेसिमल के राइट साइड पे वन डिजिट है, तो एक ही ज़ीरो आएगा वन के साथ, 9000। अब 9 की टेबल पे देखो ये वाला नंबर की कटिंग होती है, यस कटिंग होती है, अगर आपको कटिंग नहीं करनी आती तो 9 के साथ इसको डिवाइड कर दो, दैट इज वन एंड द सेम थिंग। 9 7 63। अब बेटा एक नंबर आया तो वो 8 तो डिवाइड नहीं होता, 0 देन कम्स 1, 9 9 81। नाउ 709 आया हमारा, इसको 9 के साथ डिवाइड करके, विच मीन्स 1000, 9 1 9। अब 9 के टेबल पे इसकी कटिंग की है तो यहाँ पे क्या आया, 709। कटिंग का मतलब ही डिवाइड होता है, तो 709 ओवर कितने जीरोज, अब 1 के साथ आएंगे 1 2 3 4, 4 जीरोज आएंगे, 3 + 1, 4 जीरोज। अब 4 डिजिट्स हमने लीव करके डेसिमल लगाना है, अब तो है ही हमारे पास 3 डिजिट्स, 1 2 3 डिजिट्स हैं, फोर्थ वाला अपनी तरफ से ज़ीरो लगाएंगे डेसिमल एंड देन विल पुट अ ज़ीरो अगेन, आंसर विल बी 0.0709। नाउ अनदर एग्जांपल बेटा, इन दिस एग्जांपल यू कैन सी ओवर हेयर, फर्स्ट ऑफ ऑल आई केप्ट 70 इन द डिनोमिनेटर एंड देन आई पुट 2 zeros with 1 because there are 2 decimal parts. There are 2 decimal digits. After the decimal we have 9 and 4. So 2 zeros will be in the denominator. Now you divide it with the 7. 3094 ko 7 ke saath divide kar do. 7 threes are 21. सेवन फोर्स आर 28, देन वी हैव 2, 29, सेवन फोर्स आर 28 अगेन, 1 and 14, 7 2s are 14, दैट मीन्स वी हैव 4 4 2। आफ्टर द कटिंग over here we will write 442 और denominator में क्या आएगा, what will be the denominator, that is 1000। अब 3 digits leave करके you will put the decimal, already we have 3 digits, we will put the decimal and then put a zero on the left of decimal, that will be the answer, right? You can see over here we are going to divide the decimal part with the decimal part. So dividing the decimal number with a decimal number, in this case first of all we remove the decimals. So beta, on the right side how many digits do we have on the decimal? 1 2 3 4 5 digits, then we'll put 5 zeros. So 1 2 3 4 5 divided by 602 and then how many digits? 3 digits, 1 2 3 zeros. Now we will change this divide sign into multiplication sign. How do we do it? On the right side, जो हमारा राइट साइड पे नंबर होगा
दैट विल बी रेसिप्रोकल, उसका इनवर्स हो जाएगा, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, और वी कॉल इट एज रेसिप्रोकल. नाउ अब वन वन जीरो कट होगी, टू टू जीरोस कट, थ्री थ्री जीरोस कट, हमने थ्री जीरोस को कट कर देना है. देन वी विल डिवाइड द नंबर 28294 विद 602. 28294 विद 602 वी विल डिवाइड इट. इसके साथ हमने डिवाइड कर देना है. अब क्योंकि ये जो 100 है इसको हम बाद में, जैसे मैंने पहले शुरू में डिवीजन सिखाई थी कि टू जीरोस हैं, हम दो जीरोस की जगह पे दो डिजिट्स को छोड़ के डेसिमल लगा देंगे. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिवाइड इट विद दिस. इन दिस डिवीजन फोर के साथ होगी, फोर टू ज़ा एट, फोर ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, फोर सिक्स ज़ा 24, वन टू फोर, एंड देन कम्स फोर. सेवन के साथ सेवन टू ज़ा सेवन टू ज़ा 14, सेवन ज़ीरो का ज़ीरो था वन ही आ गया, सेवन सिक्स ज़ा 42. देन वी हैव 47 ओवर 100. 47 ओवर 100, 47 ऊपर आ गया, नीचे ये वाला 100 जो है, ये 100 मैंने ये लिखा है. नाउ 100 का मतलब हमने टू डिजिट्स लीव करके डेसिमल लगाना है. तो टू डिजिट्स लीव किए 47, सो 0.47 विल बी द आंसर. इसको पॉज करके अच्छे से समझ लेना और ध्यान से सुन लेना मैंने जो जो बोला है. अब इसमें बेटा देखो डिवीज़न 14 पॉइंट, तो पॉइंट हम हटा देंगे. जब डेसिमल हटाएंगे, हाउ मेनी डिजिट्स डू वी हैव, 1 2 3 4, देन वी विल पुट फोर जीरोस इन द डिनोमिनेटर. 32 ओवर 100, व्हाई, बिकॉज देयर आर टू डिजिट्स. अब डिवाइड को हमने किस में चेंज कर देना है, मल्टीप्लिकेशन के साइन में. तो 32 के साथ हम डिवाइड कर देंगे, फोर के साथ जाएगा, 4 2 ज़ा 8, 4 3 ज़ा 12, माइनस करेंगे 6, 3 में 14 माइनस 8 6, 3 माइनस 2 1, 8 आ गया. देखो बेटा मैं कैसे करता हूँ कि देख यहाँ पे क्या नंबर था, 14, तो 14 जो है 3 के टेबल में, 3 4 ज़ा 12, 3 5 ज़ा 15, वो तो बड़ा हो जाएगा इसलिए नहीं किया. यहाँ पे 16 है ना, तो 3 5 ज़ा 15 होता है, 3 6 ज़ा 18 होता है, इसलिए 6 से नहीं किया, 5 से किया है. सो 5 2 ज़ा 10, 5 3 ज़ा 10, 5 3 ज़ा 15, प्लस 1 16, 160. अब अगेन नाउ 3 2 ज़ा 6, 64, 13 minus 4 9, 1, एंड देन ओवर हेयर 2. 3 6 ज़ा 18 होता बेटा, तो 6 के साथ 6 2 ज़ा 12, एंड 6 3 ज़ा 18, प्लस 1 19, तो हमारा रिमाइंडर 0 आ जाएगा. सो वी हैव 4 5 2 6 ओवर 100. कितने डिजिट्स लीव करने हैं अब, टू डिजिट्स ओनली,
45.26 will be the answer. Let's have a look at the 10th sum. जिसमें first number is a whole number and we are going to divide this whole number with a decimal number. Decimal numbers के साथ divide करना है whole number को, इसमें कोई decimal नहीं है. Now again the same pattern, just like हमने जैसे 9th किया था, divide को किसमें convert कर देंगे, मल्टीप्लीकेशन में. बट हमारे पास 48 मल्टीप्लाई 100, तो 48 100 आ जाएगा, 4800 डिवाइडेड बाय 192. अब 192 के साथ इसको डिवाइड कर दो, किसको, 4800 को 192 के साथ. तो 192 के साथ जब हम डिवाइड करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल टेबल ऑफ 19, 2 के साथ, 2 2 4, 2 9 18, 2 1 2, 2 plus 1 3, 384, 10 minus 4 6, 7 17 minus 8 9, 3 minus 3 0, 96 आ गया. Now 5 5 2 10, 5 9 45, plus 1 46, 5 1 5 5 plus 4 9 960. So answer is 25. There is no decimal required in this answer. So answer में कोई भी decimal नहीं आएगा. The e sum of 10th part, that is 5115 divided by 0.003. अब इसको बेटा divide जब करना है, what do we do? First of all we remove the decimal part. How many decimal digits do we have? 1 2 3. So 3 zeros denominator में, divide sign will remain the same. अब in the next part when we change this divide into multiply, the right side will be reciprocal, 1000 over 3. Now we will divide this 5115 by 3. 3 के साथ divide करेंगे, we will get 1705 as our answer. Over here it will be 1705 multiply 1000, or you can even divide का मतलब होता है cutting, even you can write down like this also. In case you want to cut it, आप cutting के साथ भी ऐसे लिख सकते हो. So that means our answer will not have any decimal in it. इसमें कोई decimal नहीं आएगा. So बेटा इनको बड़े अच्छे से पॉज करके ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, देन राइट इट डाउन इन योर कॉपीज. द 11th सम वी हैव अ मिक्स्ड फ्रैक्शन एंड दे हैव मेंशनड इट इन द हेडिंग, फाइंड द वैल्यू ऑफ द फॉलोइंग फ्रैक्शंस. फाइंड द वैल्यू मींस वी आर गोइंग टू राइट डाउन, डिवाइड इट विद द डिनोमिनेटर. अब इसमें मिक्स्ड फ्रैक्शन है, पहले इसको हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन बनाएंगे. हाउ डू वी डू इट? 5 4 20, that means it becomes 200, 200 plus 9, 209 over, denominator remains the same. अगर नहीं पता चला बेटा यहाँ पे लिख देता हूँ, 50 multiply 4 plus 9 over 50, 50 को 4 के साथ multiply किया, we get 200, 200 plus 9, 209 over 50. ना अब इसको 209 को हमने डिवाइड करना है 50 के साथ, तो 209 को जब हम डिवाइड करेंगे डैट विल बी 4 तो आएगा ही, उसके बाद 9 एज रिमाइंडर. अब 9 तो डिनोमिनेट, जब हमारे पास 9 है 50 है तो वो तो डिवाइड होगा नहीं, दैट मीन्स वी हैव टू पुट अ डेसिमल. एंड देन जब हमने डेसिमल लगा दिया, हेयर वी विल गेट 0. 51 जा
50. What's the remainder? 40. And then 50. अब 40 ये डेसिमल लगा हुआ है, जीरो आ जाएगा. 5 8 40 और साथ में जीरो. सो आंसर विल बी 4.18. इसका दूसरा मेथड भी है बेटा, अगर 4 यहाँ पे है, 4 9 को सीधा 50 के साथ डिवाइड करें तब भी 0.18 आता है. तो 4.18 दैट विल बी द आंसर. इसके जैसा एक और सम बेटा फ्रैक्शन वाला करा देता हूँ, देन वी विल फिनिश इट ओवर हेयर विद 8C एक्सरसाइज. 8C एक्सरसाइज हमारी यहीं पे ख़त्म हो जाएगी. इन द नेक्स्ट वीडियो आई विल पुट 8D एक्सरसाइज इन विच वी हैव द सिंप्लीफिकेशन, दैट इज द बॉड मास ऑफ डेसिमल्स एज वेल एज अ फ्यू प्रॉब्लम सम्स. दैट विल बी इन द नेक्स्ट वीडियो टुमारो. डी पार्ट ऑफ 11th सम यू कैन सी ओवर हेयर. If we divide it 11 with 20, it's not possible. What do we do? 20 zeros are 0. 11 is remainder. Now we don't have anything. We put 0.110 ban gaya. So as soon as we put the decimal, we get 10 extra over here. Pehle bhi kiya tha humne. कि पॉइंट के बाद हम जितने मर्जी सिंगल सिंगल करके एक एक ज़ीरो नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप में बढ़ाते जाएंगे. सो 110, सो 25 100, वी गेट रिमाइंडर 10. बिकॉज डेसिमल लगा हुआ है, वी गेट 0 ओवर हेयर अगेन. वी हैव द आंसर एज 0.55. सो 0.55 विल बी आर आंसर. ये हमारा आंसर हो जाएगा. सो सभी को समझ आ गई है. यहाँ तक मैं यहीं पे फिनिश कर दूंगा 8C एक्सरसाइज एंड वी विल डू द 8D एक्सरसाइज टुमारो, सो डैट यू गेट प्रिपेयर्ड फॉर योर रिवीजन टेस्ट ऑफ दिस डेसिमल्स चैप्टर दैट इज़ ऑन 11th. जिन बच्चों ने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है चैनल को, वो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लेना चैनल को, ताकि आपको नोटिफिकेशंस आती रहे नेक्स्ट जो भी मैं वीडियोस डालता रहूं. थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो बेटा. हैव अ नाइस डे.